हर साल की तरह इस साल भी हम अपने खेत में धान की खेती किए। तो बड़े दुर्भाग्य की बात है कि हमारे जो प्रभु जी हैं, उनका धान की खेती के समय उनका पैर टूट गया। तो इस साल हमारा खेती थोड़ा नुकसान हो गया, फिर भी अच्छा है गौर निताई की कृपा से। तो देख सकते हैं कि हमारा टोटल 3.5 एकड़ का खेत है। जो हमारा डोनर है उन्होंने दिया अभी खेती करने के लिए। तो हर साल हम धान की खेती करते हैं क्योंकि हम गांव के अंदर हैं, और इसलिए थोड़ा इधर भक्तों का सहयोग इतना नहीं हो पाता आर्थिक रूप से। इसलिए खेती करके मंदिर में जो भी है 25-30 डिवोटी हैं, उनका मेंटेनेंस चलता है। तो आप लोग प्रार्थना कीजिए ऐसे हर साल हम खेती करके गौर निताई की सेवा करें। हरे कृष्णा।